अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आए हुए हैं kanhati बाग में। तो आइए आपको दिखाते हैं kanhati बाग की खूबसूरती। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। दोस्तों अभी हम इंटर हुए हैं बाग में, तो आइए आपको दिखाते हैं बाग। अभी हम जा रहे हैं आबशार की तरफ, तो आइए आपको दिखाते हैं आबशार। ये kanhati गार्डन की बड़ी आबशार है। यहाँ पे इसके पीछे वहाँ पर एक और भी है, और यहाँ से पानी बहुत खूबसूरत अंदाज से आ रहा है। ये पानी हर वक्त आता रहता है यहाँ से, और यहाँ पे बहुत सारे लोग घूमने के लिए आए हुए हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।